गाइस आज मैं अपनी बाइक को लेकर ऑफरोडिंग करने के लिए जंगल की साइड जा रहा था कि तभी यार मेरे को दो बंदे रास्ते में लड़ते हुए दिखाई देते हैं। अबे मेरी गाड़ी में ज्यादा पावर है। नहीं नहीं बेटा, चाइना की गाड़ी काफी ज्यादा पावरफुल है। फिर मैं इन दोनों को बोलता हूँ क्यों ना तुम दोनों एक रिवर क्रॉसिंग का चैलेंज करो। एंड ये दोनों बंदे भी मान जाते हैं। अब गाइस अगर आप लोग थार के साथ हो तो वीडियो को लाइक करना। एंड गाइस जो भी चाइना की गाड़ी के साथ है वो चाइना ओपी जरूर से लिख देना। तो सबसे पहले भाई ये चाइनीज बंदा अपनी गाड़ी को लेकर इस रिवर के अंदर जाने लगता है, लेकिन यार इसकी गाड़ी तो भाई काफी ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर रही थी, बट आगे जाकर यार इसकी गाड़ी जो बंद हो जाती है। एंड भाई अब आ रही है यार अपनी ब्रांड न्यू महिंद्रा थार। तो यार थार के लिए कमेंट में थार ओपी जरूर से लिख देना। एंड गाइस जैसे ही ये बंदा अपनी थार को इस रिवर के अंदर डालता है तो यार अपनी थार ने तो इस रिवर को आसानी से एक ही बार में जो कंप्लीट कर दिया है। तो भाई सभी थार लवर यार वीडियो को लाइक करते हुए जरूर